आगे करेंगे वीडियो। तो कैसे हो आप? तो देखो हम लोग इधर फूड फार्म बना रहे हैं। अब ये क्या आ गया? हाँ, तो देखो हम लोग इधर फूड फार्म बना रहे हैं और ये देखो, और हम लोग फूड फार्म बना रहे हैं। इधर मैंने किसी के सर्वर में ज्वाइन किया है, हम दोनों दोस्त हैं। और ये देखो, ये है स्टूड, इनका भी यूट्यूब चैनल है। और लेजेंडरी एक्स गेमर, इसने अपना यूट्यूब चैनल का नाम बता दिया और इसका नाम है लेजेंडरी गेमर एक्स गेमर। और मैंने इसको चैनल को सब्सक्राइब किया और आप भी सब्सक्राइब कर दीजिए। और इनका चैनल देखो, इनका चैनल ये अपने घर बनाए स्टूड भी नहीं, तो आप लोग उसका नाम लिख सकते हैं। और देख सकते हैं आप सर्वर में ज्वाइन होने के लिए आपको आईपी कोड और सबकी ज़रूरत है। मैं आपको आईपी कोड फैलाऊंगी और ये सब के लिए पब्लिक सर्वर जैसा ही है, मतलब पब्लिक सर्वर है इसका। और आपने इसको सब्सक्राइब किया होगा और ये बहुत ही अच्छा है। तो देखते हैं हमारा फूड फार्म कैसे बनता है। आपको तो पता ही होगा फूड फार्म कैसे बनाते हैं, और ये सब फूड फार्म इनको क्रेडिट देता है। तो अभी हम लोग आई एम गोइंग ओके, ठीक है जाओ आप कि फिर तो मैं भी बोल देती हूँ बाय माय फ्रेंड, बाय बाय। ओके, और हमारा फार्म वर्क करने लग गया है और देख सकते हैं आप। और इसने तो ये छोड़ दिया, बाय। ये सब ही छोड़ना था बस। अच्छा, मैं ही ले लेती हूँ सीड ने रेफ कर दिया। अब हम सीड ले लेती हूँ, मैं अभी दे दूँगी अपने लीडर को। वैसे तो ये इनको ही जाता है क्योंकि इन लोग ने सर्वर बनाया है। अरे चल निकल। और पता है ये सब मुझे किसने दिया है? लेजेंडरी एक्स गेमर। सो नाइस ना, सो नाइस। चलो एक्सपी ले लेते हैं। जैसे आपको एक्सपी फार्म बनाना है तो ज़रूर लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। और मैं इस आखिरी में आपको आईपी कोड और ये सब दे दूँगी इस सर्वर का, और इसको नोट कर लेना, ठीक है? बाय। अरे मैं अभी बाय क्यों बोल रही हूँ? तो आप सब देख रहे हैं, पानी डाल दिया इधर। और लेजेंडरी एक्स क्या कर रहे हैं आप? तो ये पूरा कंप्लीट हो गया हमारा फूड फार्म। बस इसमें क्रॉप्स हो गए, ग्रो हो गए, फिर उसके बाद सीड्स मिलेंगे हमको और बहुत कुछ। यार खाने के लिए हमने मेहनत तो की है ना। तो इनका चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और मैं इसको डिस्क्रिप्शन में भी लिखूँ। रूल गेमर एंड रैंडम थिंकिंग अपलोड स्पीड हो गई है। तो गाइस आपको पता है हम लोग सीड लगा रहे हैं अभी, तो देख सकते हैं आप। और हमारा पूरा हद तक कंप्लीट हो गया। अभी ये ऐड कहाँ से आ गया? सो गाइस ये जो हमारा लीडर है वो मोबाइल डाल है और बहुत ही अच्छा है यार, सीरियसली इट इज़ अ फूड फार्म। तो आज की वीडियो में नहीं, मैं मिल जाऊँगी वीडियो में। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। और देखो मैं क्या लिखती हूँ, like and subscribe and share this video your friends.